हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू टॉकिंग टेक्सटबुक्स लीविंग नो चाइल्ड बिहाइंड। एंड हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारा चैप्टर दैट इज ऑफ ग्रेविटेशन, राइट। सो ग्रेविटेशन में भी हम लोग क्या देख रहे हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दैट इज द स्मॉल जी, वो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है या फिर किन फैक्टर्स के चेंज होने से हमें जी की वैल्यू भी डिफरेंट मिलेगी, ये फैक्टर्स हम लोग डिस्कस कर रहे थे। इन द प्रीवियस लेक्चर हम लोगों ने देखा था कि जी जो है दैट इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, स्मॉल जी जिसे हम कहते हैं, दैट इज बेस्ड ऑन एल्टीट्यूड। लास्ट टाइम हमने फॉर्मूला देखा था एल्टीट्यूड पे बेस्ड, कि अगर हम अर्थ की सरफेस से ऊपर जाते जाएंगे तो किस तरीके से कितना चेंज हमें जी की वैल्यू में मिलेगा, राइट। और ये चीज हम लोगों ने पता की थी दैट इट डिक्रीजेस, राइट। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, लाइक इफ़ यू आर क्लाइंबिंग अ माउंटेन और राइट, या फिर हम एरोप्लेन से ऊपर जा रहे हैं, सो वी आर गोइंग इन द अपवर्ड डायरेक्शन फ्रॉम द अर्थ सर्फेस, राइट। तो जब हम ऊपर जाते हैं तब जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू है वो डिक्रीज होता है, ठीक है। ये चीज़ हमें पता चल चुकी थी। इस बार हम देखेंगे कि अगर हम अर्थ के अंदर चले जाते हैं टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ तब क्या होता है, तब क्या तभी भी वो डिक्रीज होगा, कितने उससे फॉर्मूले में कितने अमाउंट से डिक्रीज होगा, एंड देन वी विल बी टॉकिंग अबाउट द लैटिट्यूड ऑल्सो, ठीक है। तो हम देखने वाले हैं आज स्पेशली कि डेप्थ पे और लैटिट्यूड पे किस तरीके से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी डिपेंड करता है, ऑलराइट। दैट इज द मेन गोल फॉर टुडे इटसेल्फ, ऑलराइट। एंड यू ऑल नो दैट वी डू प्रिपेयर द टॉपिक्स फॉर ऑल द एग्जामिनेशंस लाइक एनटीएससी, एनएससीजेएस, दैट इज आवर मेन एम अलॉन्ग विद दैट school examinations, right? So basically we do cover up your school examination along with the Olympiads and the competitive examinations, all right? And if you want any DPPN study material, you can access them through our Telegram channel. You can write a code TTB009 in the search box of the Telegram app so that you can get the DPPN study material available over there along with the notifications, all right? Now see, let me change the next slide. This is the team. Alright, and this team is helping you a lot and we are preparing you for the Science and Mathematics Olympiads basically. So we do have aim for the Science and Mathematics Olympiads, and we cover the subjects like Physics, Chemistry, Bio along with Maths and Math. Alright, these are the five subjects we deal in, and we are making you strong so that you are able to target your examinations and crack those examinations with the flying colors. That is our main aim, and that's why we are providing you these lectures for free for everyone. So basically you can share these lectures to everyone so that all the people get these lectures for free and they study for free, and definitely it will going to help you a lot. So make sure you do that, all right. Now the next thing is, just a second. Alright, this is the thing we have prepared for you all, and this is the main thing also, because see, hum log aapko free lectures de rahe hain, that is a good thing for everyone, right? But if you are serious about your studies, along with that free lectures, you can get the test series, the testing thing, the study material, the whole process, you can get that by joining our packages. So basically we have two type of packages, the full package and the test series one. So full package ke andar you will be getting all such things, like you will be getting the comprehensive study material along with these classes, the video classes, live and recorded one. And then you will be getting the homework submission feature where you will be doing the homework and submitting it to us. And then you will be getting the periodic test papers. So basically periodic test papers will be giving you the final idea of what is the exam pattern, the level of the examination, the, as you can say, the number of questions you have to attempt and how much of time you will be dealing with, such type of things. And then you will be getting the bi-weekly quizzes where you will be getting tested twice a week, and that means you are going to test it, right? That means you are going to attempt quiz twice a week, all right. That is the main thing. So basically in the full package you are going to get the whole process, as you can, the whole guidance from us. That is the main thing. And even if you're not interested in the full package, you are just want to test yourself, then you can definitely join the test series. All right, you can join the test series, you can get the periodic test papers, recorded and live classes, bi-weekly quizzes. All right, so you can definitely join that. All right, so basically you can buy that. And if you are serious in buying them, you can definitely remember my code CYLIFE. If you write this CYLIFE, you will be getting a 30% discount on any of the package you buy from talkingtextbooks.in.
Also, if you have any query, if you want to know how these things will be helping you and how they will be preparing you for your competitive examination, you can call us. The number is 9195490411. You can call us and all your queries will be resolved over there. So basically, make sure you do not have any doubt regarding these. Make sure you clear all your doubts regarding these, and that is the most important things, right? We shouldn't have any doubts about anything. All right, now let's promise. Promise yourself that you will be watching the whole lecture, you will be making proper notes, and you will be revising on a daily basis. That is the must thing to do. So make sure that you do that. Make sure you promise yourself that you are going to watch this whole lecture, you are making proper notes along with the revision you are going to do every single day, that is 20 minutes a day. Alright, do not do that. And a 20 minutes of minutes a day, jo hai wo bahut important hai, if you revise that daily. Alright, that is going to help you a lot in the upcoming classes also and this year also. Alright, now let's get started towards our lecture. Let me have my pens. Alright, so let's get started. Okay, hum log start karte hain. So, this is the lecture we are going to study today. Variation in value of G with depth and latitude. That is what we are going to see specifically. Alright, we are going to see that. And the next thing is, we are going to see the variation in the value of G with the depth and latitude. In the previous lecture, we have seen that about the latitude and now altitude actually, right? The previous lectures, we have seen altitude pe base dekha tha. If we go above from the Earth's surface, what will be the change in the acceleration due to gravity and how that is going to change? The percentage decrease, we have seen that. Today, we are going to see how this value, the acceleration due to gravity, changes with depth and latitude. Alright, that is what we are going to study today. Alright, then let's get started. Alright. Alright, then chalo. Abhi hum log start kar rahe hain. Dekho. जब हम डेप्थ की बात कर रहे हैं तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को धरती के अंदर जाना पड़ेगा, राइट? मतलब हम किसी एक ऐसे पॉइंट पर कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं जी का वैल्यू जो कि अर्थ की सरफेस से थोड़ा डिस्टेंस नीचे है. ऑलराइट, सो लेट्स डू दैट. हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, मेन जो चीज़ें हैं उन्हें देखने की कोशिश करते हैं. सो द बिगर वन इज द एक्चुअल अर्थ. वी हैव अज्यूम्ड द अर्थ एज अ होल स्फीयर. ठीक है, तो हम पहले ये लिख लेते हैं, एज्यूम अर्थ एज अ सॉलिड स्फीयर ऑफ रेडियस आर एंड mass m. All right, so do remember that this is the radius r. All right, that means from this center of the earth to this very much outer circle, this is the earth. All right, that is what we are talking about. The main surface of the earth is the outer boundary. Ye humne assume kiya hai. All right, and this is the mass of the earth. ठीक है, हमने assume किया है कि वो perfect sphere है and that it has a radius r, and ये हमने इसको mention कर दिया. अब यहाँ पर अगर हम acceleration due to gravity का value लिखना चाहते हैं, for that the whole earth, ठीक है, हम पूरे earth की बात कर रहे हैं, like we are talking about this whole much. ठीक है, I am shading with the red color. All right, so we are talking about this whole much of the surface. ठीक है, ये पूरा सरफेस की हम बात करें, the whole circle. This whole circle is assumed to be our earth of mass m and radius r. All right, that is what we have considered. तो देखो, अगर हम यहाँ पर किसी पॉइंट पर मेंशन करना चाहते हैं कि वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू क्या होगा, तो दैट वुड बी इक्वल टू द सरफेस ऑफ द अर्थ, राइट? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेट्स से एट दिस पॉइंट, ठीक है, ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे हमें क्या करना है, लेट्स से इट इज क्यू पॉइंट. ठीक है, ये है क्यू पॉइंट. तो ये जो क्यू पॉइंट है, एट पॉइंट क्यू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, सरफेस पे जितना होता है उतना ही होगा, जी एम बाय आर स्क्वायर.
यही इसका वैल्यू होगा, राइट? क्यों? क्योंकि हम लोग पूरे अर्थ की बात कर रहे हैं और अर्थ की सरफेस पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो किसकी वजह से होता है? दिस रेडियस एंड दिस मास। सो वी आर टॉकिंग अबाउट द होल अर्थ राइट नाउ, ठीक है? अब हम क्या करते हैं, डेंसिटी को यहाँ पे लेके आते हैं। लेट्स राइट दिस एम, ये जो मास है उसको इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी एंड वॉल्यूम हम लिखना की कोशिश करते हैं, ठीक है? तो देखो यहाँ पे जो डेंसिटी है, डेंसिटी को आप कैसे लिखेंगे? डेंसिटी को आप लिखेंगे रो, और वो होता है मास अपॉन वॉल्यूम, राइट? मास अपॉन वॉल्यूम। अब यहाँ से मैं मास की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहती हूँ, तो मैं इस डेंसिटी और ये जो वॉल्यूम है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तभी हमें जो है ये मास मिल जाएगा, राइट? तो लेट्स डू दैट। हम लोग क्या करते हैं, वी गेट द वैल्यू ऑफ मास, दैट इज रो इंटू वॉल्यूम। गॉट दैट? यहाँ पे हमने रो इंटू वॉल्यूम रख दिया है, ठीक है? नाउ लेट्स डू इट। अब हम क्या करते हैं, आगे का काम करते हैं। आगे का काम क्या है, ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है और ये जो m वैल्यू है इसे रिप्लेस कर देते हैं। सो g वुड बिकम कैपिटल g। अब मास की जगह पे आई एम गोइंग टू राइट द रो डेंसिटी, एंड वॉल्यूम की जगह पे दैट इज द वॉल्यूम ऑफ अ स्फेयर। तो स्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है, 4π3πr³। तो दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू राइट, 4π3πr³। ये वॉल्यूम है, ठीक है? दिस इज द वॉल्यूम ऑफ अ स्फेयर, ठीक है? हमने इसे लिख दिया है। नाउ लेट्स राइट द आर स्क्वायर। अब आप देख सकते हैं ये जो आर स्क्वायर है और ये जो आर क्यूब है, दिस कैन बी कैंसल्ड आउट एंड आपको एक स्मॉल जी का वैल्यू मिलेगा, जी रो 4π3r, आर तो कैंसिल हो जाएगा, राइट? सो लेट्स नॉट राइट द आर, एंड हमें मिल जाएगा पाई आर। सो वी गेट दिस वैल्यू, दिस इज द इक्वेशन नंबर वन। ये वैल्यू हमें जी की मिली कहां पर, एट द सरफेस ऑफ द अर्थ, व्हेन द अर्थ इज एक्चुअली अ स्फेयर ऑफ अ यूनिफॉर्म डेंसिटी। ये चीज हम लोगों ने मेंशन की है, ये चीज हम लोगों ने मानी है पहले, ऑलराइट? सो दैट वी आर टॉकिंग अबाउट द डेप्थ। तो अब आप इसे फटाफट नोट कर ले, एंड देन वी विल बी टेकिंग यू डाउन टू द टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ, ऑलराइट? सो बेसिकली नोट दिस डाउन वेरी फास्ट। ऑलराइट? नाउ अब देखो, ये हमने सिर्फ बात की है आउटर की, ठीक है? अभी हमने सिर्फ अर्थ की सरफेस की बात की है। अब हम क्या करना चाहते हैं, डेप्थ के साथ चेंज देखना चाहते हैं, राइट? तो लेट्स गो इनटू द अर्थ, ठीक है? हम अर्थ के अंदर चलते हैं, एंड लेट मी जस्ट चेंज माय स्लाइड देन फर्स्ट, ठीक है? चलो अभी हम जो है अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं। सो हम लोग क्या कर रहे हैं, मेनली कुछ स्टेप्स अंदर चले गए, मतलब कुछ डिस्टेंस हम लोग इनसाइड चले गए टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ। कैसे? ये वाला हमारा पॉइंट क्यू था, राइट? ये वाला जो पॉइंट था वो हमारा क्यू पॉइंट था। लेट्स कंसीडर अ पॉइंट पी। इस पी पॉइंट के ऊपर हम जानना चाहते हैं कि यहां पर, मतलब ये जो क्यू पॉइंट है दैट इज ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, अगर मैं क्यू पॉइंट से इनसाइड चले जाऊं टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ चले जाऊं, तो यहां पे इस पी पॉइंट तक पहुंचने पर मुझे कितना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी फील होना चाहिए, दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू फाइंड आउट, ठीक है? तो लेट्स अज्यूम दैट दिस क्यू एंड दिस पी आर डी डिस्टेंस अपार्ट। दैट मीन्स मैं सरफेस ऑफ द अर्थ से डी डिस्टेंस इनसाइड गई हूँ टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ, राइट? तो यहाँ पे ये जो डी है वो है कितना डिस्टेंस है जो कि क्यू से, मतलब फ्रॉम द आउटर सर्फेस। लेट मी राइट हियर ताकि तुम लोग में से कोई भी कंफ्यूज नहीं हो, ठीक है? दिस इज द सरफेस ऑफ द अर्थ, ऑलराइट? दैट इज व्हाट वी आर गोइंग। अब देखो यहाँ पे तुम देखो, क्योंकि ये वाला डिस्टेंस कितना था, दैट वॉज रेडियस। अब ये अगर रेडियस ऑफ द अर्थ था, ठीक है, और हम लोग डेप्थ में आ गए, यहाँ पर इस पी पॉइंट पर आ गए हैं, ठीक है? तो जब हम इस पॉइंट पे आए तो इतना डिस्टेंस तो हट जाना चाहिए,
राइट right? तो इसका मतलब कि ये जो पी पॉइंट है वो सेंटर ऑफ द अर्थ से आर माइनस डी डिस्टेंस दूर होगा. राइट right? देखो यहाँ पे Q तक का डिस्टेंस, लेट मेंशन इट एज O, O और Q, दैट O Q इज एक्चुअली द रेडियस ऑफ द सर्कल. ऑलराइट, एज यू कैन सी हियर द रेडियस ऑफ द अर्थ. राइट, अब देखो यहाँ पे क्योंकि हम Q से D डिस्टेंस अंदर चले गए हैं टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ, तो अब ये जो P पॉइंट है ये सेंटर ऑफ द अर्थ से कितने डिस्टेंस पे होगा, R माइनस D, रेडियस माइनस D, दैट मच डेप्थ. राइट, अब एक और नई बात कि अगर मैं इस P पॉइंट पे मेंशन करना चाहती हूँ व्हाट इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट P पॉइंट, इस P पॉइंट पे अगर मैं मेंशन करना चाहती हूँ व्हाट इज द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी किसकी वजह से होगा, लेट्स फाइंड आउट किसकी वजह से होगा, दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू. एंड आई मस्ट यूज सम ग्रीन, ब्लू, नो पिंक. अब देखो P पॉइंट के ऊपर जो भी चेंज होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, तो P पॉइंट के ऊपर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा वो किसकी वजह से होगा, देखो वो होगा सिर्फ इस इनर सर्कल की वजह से. ऑलराइट, ठीक है, ये जो शेडेड इनर सर्कल है सिर्फ इस सर्कल की वजह से, इस पूरे स्फीयर की वजह से ही इस P पॉइंट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा. बिकॉज रिमेंबर, जब भी हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात करते हैं तो वो जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है एक्चुअली में, दैट इज बिकॉज ऑफ द होल मास ऑफ द अर्थ. अर्थ के पास जितना भी मास है उसकी वजह से हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मिलता है. राइट, अब क्योंकि हम डेप्थ में चले गए हैं, ठीक है, तो हम जानना चाहते हैं कि भाई इस पॉइंट पे कितना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें तो ये जानना चाहिए कि किसकी वजह से मिलेगा हमें. तो हम क्या करेंगे, इस P पॉइंट से गुजरता हुआ एक स्फीयर ड्रॉ करेंगे, ठीक है, P पॉइंट से गुजरता हुआ, बिकॉज वी वॉन्ट टू नो द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट P. अब इस P पॉइंट से हमने क्या किया, एक सर्कल को बनाया, और ये जो सर्कल हमें मिला, ये जो एक्चुअली में स्फीयर हमें मिला, इस स्फीयर की वजह से ही, एक्चुअली इस स्फीयर के मास की वजह से ही इस P पॉइंट पर आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू मिलेगा. राइट, ये चीज हमें मेंशन करनी है. अब आप देख सकते हैं, लेट द न्यू मास ऑफ दिस सर्कल इज हाउ मच, लेट मी जस्ट चेंज द कलर. ठीक है, तो देखो ये जो इनर सर्कल मैंने रेड किया, मतलब मैंने शेड किया, राइट, उसका जो मास है, लेट इट्स मास इज एम डैश, नया मास है, ठीक है, डेंसिटी वुड बी सेम, डेंसिटी बिल्कुल सेम रहेगी बिकॉज इट विल नॉट बी चेंज बिकॉज ऑफ द मास पर यूनिट वॉल्यूम इज सेम. राइट, दैट्स वाई वी आर गोइंग टू से मास चेंज हो रहा है, क्योंकि कुछ मास कम हो गया है ना, मास चेंज हो रहा है, बट यहाँ पे डेंसिटी चेंज नहीं हो रही, वॉल्यूम भी चेंज होगा बिकॉज रेडियस चेंज होगा. राइट, अब ये क्या हो गया, अब ये आर माइनस डी का एक स्फीयर बन गया है ना. तो इट्स लाइक कि तुम क्या करो, एक बड़े से स्फीयर में से क्या करो, काट काट के उसका आउटर एक मोटा सा लेयर हटा दो, तो यू गेट एन इनर स्फीयर. तो वो जो इनर स्फीयर है ना, वो उसके पॉइंट पर हम लोग कैलकुलेट करना चाहते हैं. राइट, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द जी, और आई कैन से हियर एट पॉइंट पी, और ये जो पी पॉइंट है, ये जो P पॉइंट है ये कितना अंदर है, ये सरफेस ऑफ द अर्थ के D डिस्टेंस अंदर है. ठीक है, यहां पे हम लिख देते हैं द पॉइंट P इज D डेप्थ इनसाइड फ्रॉम सरफेस ऑफ अर्थ. तो अर्थ का जो आउटर सरफेस है, एज यू कैन सी हियर, ये अर्थ का सरफेस था, ठीक है, एंड वी क्या, हमने क्या किया, फिर हम डेप्थ में जाने की कोशिश कर रहे हैं, सो वी वेंट इनसाइड द अर्थ, एंड कितना हम अंदर चले गए, डी डिस्टेंस तक चले गए, ठीक है,
तो हम डी डिस्टेंस तक अंदर जाने के बाद वी रीच एट पी. नाउ वी वांट टू कैलकुलेट डी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट पी. तो देखो एट पॉइंट पी जी का वैल्यू कितना आएगा, लेट्स कॉल इट एट डी. ठीक है, इसे मैंने जी डी नाम दिया है बिकॉज इट शुड बी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट डेप्थ डी. ठीक है, तो वी हैव नेम्ड इज एट जी डी. यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कैपिटल जी, मास कितना m डैश, बिकॉज सिर्फ इस इनर सर्कल की इस इनर स्फीयर की वजह से ही यहाँ पर p पॉइंट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा. ठीक है, आउटर सरफेस नहीं होगा, वो कोई अपना एज यू कैन सी अपना कोई जो है अपना कोई भागीदारी नहीं देगा यहाँ पर. ठीक है, और देखो मैंने रेडियस कितना लिखा है, r माइनस डी का होल स्क्वायर. वाई, बिकॉज ये पूरा q टू o इज r, बट p टू o इज r माइनस डी, राइट? दैट्स वाई हम तो सिर्फ इस पूरे इनर स्फीयर की बात कर रहे हैं. तो इसी का रेडियस और इसी के मास की वजह से यू आर गेटिंग एन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट p. ठीक है, सो दिस इज अ चेंज इन मास एंड चेंज इन द रेडियस ऑफ द स्फीयर. अब यहाँ पे देखते हैं कि ये जो चेंज इन मास है, हाउ कैन यू राइट दैट? सिमिलर है बिल्कुल. ठीक है, डेंसिटी से हम स्टार्ट करेंगे. ठीक है, डेंसिटी रो इज इक्वल्स टू मास अपॉन वॉल्यूम. ठीक है, दैट वुड बी चेंज इन वॉल्यूम, द डिफरेंट वॉल्यूम यू विल बी गेटिंग. ठीक है, यहां से आप मास का वैल्यू निकालोगे, एम डैश का वैल्यू, तो इट वुड बी रो एंड वॉल्यूम. वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 4/3 पाई आर माइनस डी का होल क्यूब, दैट वुड बी द वॉल्यूम. ठीक है, 4/3 पाई आर माइनस डी का होल क्यूब, दैट विल बिकम द रेडियस ऑफ द इनर सरफेस, राइट? अब देखो यहां पर हम एम डैश का वैल्यू पुट करें जी में, सो यू विल बी गेटिंग जी डी एज कैपिटल जी. एम डैश का वैल्यू कितना हो जाएगा, रो 4/3 पाई आर माइनस डी का होल क्यूब डिवाइडेड बाय r माइनस डी का होल स्क्वायर. ठीक है, अब इस स्क्वायर से r माइनस डी का एक पार्ट कैंसिल आउट हो जाएगा, यू विल बी गेटिंग g रो 4/3 पाई r माइनस डी. ऑलराइट, दैट इज व्हाट यू विल बी गेटिंग. सो दिस इज द इक्वेशन नंबर 2. ऑलराइट, ये आपको जो वैल्यू मिला है, दिस वैल्यू इज एक्चुअली द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट डेप्थ d. That means at point P, जो कि डी डेप्थ inside है अर्थ की सरफेस से. Alright, so these are the two values that we are getting. First of all, हमने क्या किया, acceleration due to gravity calculate किया, but किसकी वजह से, इस पूरे circle की वजह से, right? इस whole circle, you can say not the whole circle, we are taking a sphere here. So यहाँ पे पूरे sphere की वजह से you are getting an acceleration due to gravity at point Q. राइट, जैसे ही आप अर्थ की सरफेस से थोड़ा डेप्थ अंदर जाते हैं, लेट्स से डी डेप्थ अंदर जाते हैं, यू रीच एट पॉइंट पी. तो इस पॉइंट पी पर आपको जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी फील होगा, वो किसके मास की वजह से होगा, सिर्फ इस इनर स्फीयर की वजह से होगा. ऑलराइट, आउटर स्फीयर का इसमें कोई रोल नहीं है. ठीक है, इनर स्फीयर की वजह से यू विल बी गेटिंग एन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट पी. ऑलराइट, एंड दिस पी कैन बी एनीवेयर, यहाँ पे भी हो सकता है, बिकॉज ये भी डी डेप्थ इनसाइड है, ये भी डी डेप्थ इनसाइड है, ये भी डी डेप्थ इनसाइड है. सो यू आर गेटिंग द वैल्यू एट एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट पॉइंट पी ड्यू टू दिस मच ऑफ स्फीयर, राइट? दिस इज द आर माइनस डी रेडियस ऑफ द स्फीयर, और एट मास इज एम डैश. ठीक है, अब यहाँ पर वी गॉट दिस पी, पी पर हमें जो जी डी मिला है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मिला, वो कितना मिला, जी रो 4/3 पाई आर माइनस डी. Alright, so mention it, note it down, and then we will be calculating. We will be just dividing both the equations here.
ऑलराइट, नाउ लेट्स डू इट. हम लोग अभी क्या करते हैं, नेक्स्ट हम लोग स्लाइड चेंज करते हैं. ऑलराइट, वी आर गोइंग टू डिवाइड दिस टू बाय वन. ठीक है, चलो अभी हम क्या करते हैं, हम लोग डिवाइड करते हैं. सो लेट्स डू इट. ठीक है, डिवाइड इक्वेशन टू बाय वन. ठीक है, इक्वेशन टू क्या थी हमारी, जी डी है ना, वो क्या थी, कैपिटल जी 4/3 पाई आर माइनस डी रो है ना, डिवाइडेड बाय हम क्या कर रहे हैं, जी से इसको डिवाइड कर रहे हैं, दैट इज इक्वेशन वन से हम इसे डिवाइड कर रहे हैं, दैट इज जी 4/3 पाई आर रो. ठीक है, हम इसे इस तरीके से डिवाइड कर रहे हैं. अब हम इन्हें कैंसिल कर सकते हैं, जैसे जी कांस्टेंट हो जाएगा, 4/3 कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, रो से रो कैंसिल, जो मेन टर्म्स हमारे पास बचेंगे वो बचेगा जी डी इज इक्वल्स टू जी, हम इस जी को वहां भेज रहे हैं, टाइम्स क्या बचेगा ऊपर, आर माइनस डी डिवाइडेड बाय आर, ये हमारे पास वैल्यू बचेगा. इसको थोड़ा और अगर हम रीअरेंज करेंगे तो हमें आर जो है, ये आर इस आर के नीचे भी जाएगा और ये आर डी के नीचे भी जाएगा, सो यू विल बी गेटिंग 1 - d/r. ठीक है, दिस इज द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन. ठीक है, एट अ पॉइंट डी डेप्थ इनसाइड द अर्थ. तो आप यहाँ पे ध्यान से देखो, दिस इज द स्टार मार्क. ऑलराइट, दिस इज गोइंग टू बी द इम्पॉर्टेंट इक्वेशन. अब देखो यहाँ पे आप खुद से देख सकते हो कि कोई एक फैक्टर 1 - d/r, d अपॉन आर कैन बी एनी वैल्यू. ठीक है, मतलब 1 में से कुछ ना कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, दैट मीन्स जो नंबर हमें इस ब्रैकेट के बाहर मिलने वाला है दैट नंबर इज एक्चुअली अ वेरी स्मॉल नंबर, क्योंकि वो 1 में से माइनस हो रहा है. राइट, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल डी बाय आर अगर 2/3 हो जाए तो 1 - 2/3 हो जाएगा. राइट, दैट मीन्स यहाँ पर कोई ऐसा वैल्यू आपको मिलने वाला है जो कि बहुत ही छोटा नंबर होगा. वो छोटा नंबर अगर हम जी के साथ मल्टीप्लाइंग करेंगे तो यू विल ऑलवेज बी गेटिंग दिस जी डी इज अ वेरी स्मॉल वैल्यू. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जैसे जैसे आप इनसाइड द अर्थ जाते जाएंगे, जैसे जैसे आप इनसाइड द अर्थ जाते जाएंगे वैसे वैसे आपके ऊपर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो कम होता जाएगा. ठीक है, रिमेंबर दिस इक्वेशन, g - g 1 - d/r. हम क्या करते हैं, ऐसा करते हैं हम सेंटर ऑफ द अर्थ पे कैलकुलेट करके देखते हैं कि इस जी डी की वैल्यू कितनी आ रही है. ठीक है, सो पहले तो इसको फटाफट से नोट करो एंड देन वी विल बी डूइंग दैट. ऑलराइट, चलो अभी हम देखते हैं आगे है ना, अभी हम क्या करते हैं, लेट्स कैलकुलेट दैट. ठीक है, ये हम लोग ऐसा क्वेश्चन कर लेते हैं, कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जी एट सेंटर ऑफ अर्थ. ठीक है, अब तुम ध्यान से देखो, अगर तुम ध्यान से देखो, हम लोग यहाँ पे जी का वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं एट द सेंटर ऑफ द अर्थ. राइट, दैट मीन्स आई एम गोइंग टू कैलकुलेट जी हियर. ये हमारा जो सेंटर ऑफ द अर्थ है हम यहाँ कैलकुलेट करना चाहते हैं. इसका मतलब हम सरफेस से, ये जो सरफेस से लेके आर यहाँ तक डिस्टेंस था, जो रेडियस था, दैट मीन्स वो जो हम डेप्थ की बात कर रहे थे वो हम पूरा का पूरा आर ले रहे हैं. राइट, तो यहाँ पर हमारे पास जो फॉर्मूला था कि जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट एनी डेप्थ फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ इज एक्चुअली जी टाइम्स 1 - d/r. राइट, ये यहाँ पर इस तरीके से हम फॉर्मूला सिंपली लिख सकते हैं. यू कैन सी हियर, अगर मैं इस डेप्थ को, यानी कि क्या करना है, मैं ये जो डेप्थ है इस डेप्थ को आप हमेशा कहाँ से मेजर करेंगे, फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ. Alright, you are going to measure this depth from the surface of the earth. ठीक है, तो surface से आप नीचे आते जाएंगे, center तक पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा radius travel करना पड़ेगा. Right, that means कि यहाँ पे at center of earth
एट सेंटर ऑफ द अर्थ ये जो डी है वो किसके इक्वल हो जाएगा, आर के इक्वल हो जाएगा, बिकॉज हमने सरफेस ऑफ द अर्थ से चलते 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 हम सेंटर ऑफ द अर्थ तक पहुंचे हैं, तो डेफिनेटली बात है टोटल रेडियस तो मुझे कवर अप करना पड़ेगा, राइट right? इसका मतलब जो डेप्थ मैंने कवर अप की है दैट इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ द अर्थ, राइट, एंड वी कैन से हियर दैट डी इज इक्वल्स टू आर, दिस डी इज इक्वल्स टू आर, और जब यहाँ पे डी इक्वल्स टू आर है तो एज यू कैन सी हियर यहाँ पे मैं क्या वैल्यू कैलकुलेट कर सकती हूँ, वन माइनस डी अपॉन आर, दैट इज आर अपॉन आर, आर अपॉन आर कैंसिल होके वन बन जाएगा, ठीक है, अब जब ये वन बन जाएगा तो वन माइनस वन हो गया जीरो, सो वी गेट अ वैल्यू जीरो, दैट मीन्स एट द सेंटर ऑफ द अर्थ द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज जीरो, रिमेंबर दैट, सरफेस ऑफ द अर्थ पे हम लोगों ने वैल्यू देखा है 9.8, देखा है कि नहीं देखा, सरफेस ऑफ द अर्थ पे हम लोगों ने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू 9.8 देखा है, 9.8 सरफेस पे, ठीक है, एज यू कैन सी हियर यहां पर इस क्यू पॉइंट पर कितना वैल्यू है जी का, जी का वैल्यू है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और हमने सेंटर पे देखा कि जी का वैल्यू कितना है जीरो, इसका मतलब जब हम सरफेस ऑफ द अर्थ से अंदर आते जाएंगे सेंटर ऑफ द अर्थ की तरफ तो सेंटर तक आते आते जो वैल्यू है वो 9.8 से जीरो हो रही है, राइट, इसका मतलब वो क्या हो रहा है, जैसे जैसे हम अंदर आते जा रहे हैं इट इज डिक्रीजिंग, राइट, इट इज डिक्रीजिंग, ऑल राइट, और एक और चीज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो जी डी है दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जी, राइट, ये भी चीज आप नोटिस कर सकते हैं, सो हम लोगों को यहाँ पे ये पता चला कि हम लोग क्या कर रहे हैं एक्चुअली में, वेन एवर वी डू दिस, जब हम कैलकुलेशन कर रहे हैं तो अगर हम अर्थ की सरफेस के ऊपर जाएंगे तो भी जी का वैल्यू कम होगा, अगर हम अर्थ की सरफेस से सेंटर ऑफ द अर्थ की तरफ जाएंगे तो भी जी का वैल्यू कम होगा, सो बेसिकली द हाईएस्ट वैल्यू ऑफ जी यू कैन गेट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ, ठीक है, अर्थ पर, अर्थ की सरफेस पर यू विल बी गेटिंग द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ जी दैट इज 9.8, उसके अलावा तुम ऊपर जाओगे तो भी कम होगा, नीचे जाओगे तो भी कम होगा, ऑलराइट, इसे फटाफट से मेंशन करो एंड देन वी विल बी टॉकिंग अबाउट द परसेंटेज डिक्रीज, alright, now let's move on to the next one, that is percentage decrease, alright, so हम यहाँ पे देखते हैं कि कितना percentage मतलब में decrease होता है, right, if you want to know the percentage decrease, जो कि अक्सर पूछा जाता है exams में, alright, so let's do it, percentage decrease के लिए हम directly ना formula लिख लेते हैं, depth के लिए हमें एक ही formula मिला है, remember, जब हम altitude की बात कर रहे थे तो हमें दो formula मिले थे, ठीक है, एक तो बिल्कुल यू कैन से बहुत ही कम हाइट पर, ठीक है, रेडियस ऑफ द अर्थ के बहुत ही कम हाइट पर, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कम हाइट पर, ठीक है, यू विल बी गेटिंग दैट द वैल्यू, और उसके अलावा आप लोग बोल सकते हैं कि जो एल्टीट्यूड है जब हम ऊपर जा रहे थे एंड दैट डिस्टेंस इज ऑलमोस्ट कंपेरेबल टू द रेडियस ऑफ द अर्थ, उस टाइम पर डेफिनेट सी बात है यू विल बी गेटिंग डिफरेंट वैल्यू, राइट, तो हमें दो अलग अलग फॉर्मुलेज मिल रहे थे, यहाँ पर डेप्थ के लिए हमें एक ही फॉर्मूला मिल रहा है दैट इज वन माइनस डी अपॉन आर, ठीक है, तो यहाँ से हम क्या कर रहे हैं अपने ब्रैकेट्स जो हैं उन्हें ओपन कर रहे हैं, जी माइनस जी डी बाय आर, दिस दीज आर द मल्टीप्लाई नॉट इन दी सब्सक्रिप्ट, ठीक है, अब क्या कर रहे हैं इस जी डी बाय आर को यहाँ लेकर आ रहे हैं और जी डी को वहां लेकर जा रहे हैं, सो आई विल बी गेटिंग जी माइनस जी डी डिवाइडेड बाय जी डी बाय आर, यहां से जो जी है उसे हम नीचे लेके आ रहे हैं तो जी माइनस जी डी डिवाइडेड बाय जी इज इक्वल्स टू डी अपॉन आर, दिस इज द फ्रैक्शनल डिक्रीज, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा, कैसे मिलेगा, फ्रैक्शनल डिक्रीज मिल जाएगा ये, ऑल्सो यू कैन गेट द परसेंटेज डिक्रीज, ठीक है, परसेंटेज डिक्रीज भी आपको मिल सकता है, कैसे, यहां पर मैं परसेंटेज डिक्रीज लिख देती हूं आपके लिए, ठीक है, तो यहां पर परसेंटेज डिक्रीज को कैलकुलेट करने के लिए हम लिखेंगे जी माइनस जी डी डिवाइडेड बाय जी परसेंटेज एंड यू विल बी गेटिंग डी बाय आर परसेंटेज, बस दोनों तरफ आप परसेंटेज लगा दीजिए, यू विल बी गेटिंग द परसेंटेज डिक्रीज, ऑलराइट, यू विल बी गेटिंग द परसेंटेज डिक्रीज, दैट्स हाउ यू कैन कैलकुलेट द परसेंटेज डिक्रीज ओवर हियर,
ठीक है, तो तुम इसे फटाफट से नोट करो। ऑल राइट, नाउ लेट्स कंपेयर। अब हम क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं, ठीक है, कि किस तरीके से हम लोग देख सकते हैं जी को, ठीक है, किस तरीके से हम लोग जी को देख सकते हैं, ये कंपेयर करते हैं हम लोग। ऑल राइट, तो हम लोगों ने जी का जो वैल्यू देखा हुआ था, हमने वो क्या देखा हुआ था, ऑल राइट, देखो यहाँ पे ये एक्चुअली आपको बता रहा है किस तरीके से वैल्यू जी का चेंज हो रहा है, ठीक है। तो देखो, अगर हम सेंटर ऑफ द अर्थ की बात करें, दिस इज द सेंटर ऑफ द अर्थ, दिस ओ पॉइंट इज शोइंग यू द सेंटर ऑफ द अर्थ, ठीक है। ये जो ओ पॉइंट है आपको मेंशन कर रहा है सेंटर ऑफ द अर्थ। अब देखो, ये जो आपको एक्स एक्सिस दिख रहा है, दिस इज द रेडियस, ठीक है ना, दिस इज यू कैन से एनी पॉइंट, ये जो है वो एनी पॉइंट बता रहा है, सो यू कैन राइट हियर एनी पॉइंट, ठीक है। बट ये जो पॉइंट है, ये एक्चुअली में फ्रॉम द सर्फेस ऑफ द अर्थ को हम जो है मैंशन कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ कि जो हमारा वाई एक्सिस है, यहाँ पर तो हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बता रहे हैं, ऑलराइट। तो अब आप यहाँ देख सकते हो, अब यहाँ देखो ध्यान से, दिस इज सेंटर ऑफ द अर्थ, ऑलराइट। जैसे जैसे सेंटर ऑफ द अर्थ से किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस बढ़ रहा है, ऑलराइट, लेट्स इमेजिन दिस इज द अर्थ, ठीक है, और तुम अभी सेंटर ऑफ द अर्थ पर हो, यू आर एट दिस सेंटर, ठीक है। अब तुम बाहर की तरफ जा रहे हो, दैट मीन्स यू आर गोइंग टूवर्ड्स द सर्फेस ऑफ द अर्थ, इमेजिन दैट, ठीक है, वेयर यू आर एट द सेंटर ऑफ द अर्थ, सो यू आर हियर, ठीक है। जैसे जैसे आप जा रहे हो टूवर्ड्स द सर्फेस ऑफ द अर्थ, दैट मीन्स यू आर गोइंग अवे फ्रॉम दैट सेंटर, तुम्हारा जो डिस्टेंस होगा दैट वुड बी स्मॉल आर, दैट वुड बी मेंशन ऑन दिस एक्सिस। तो जैसे जैसे तुम्हारा वैल्यू इंक्रीज हो रहा है, तुम्हारा डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है फ्रॉम द सेंटर ऑफ द अर्थ, वैसे वैसे एज यू कैन सी हियर, यहाँ पर तुम्हें जी का वैल्यू भी इंक्रीज होते हुए दिख रहा है, वो भी बिल्कुल लीनियर, यू आर गेटिंग अ स्ट्रेट लाइन हियर, दैट मीन्स यू आर गेटिंग अ वैल्यू विच इज टोटली लीनियर हियर, ठीक है। तो यहाँ पर तुम्हें ये जो स्ट्रेट लाइन दिख रही है, दिस इज शोइंग यू द लीनियर वेरिएशन, ठीक है। तो मतलब Inside the earth, there is a linear variation between the center of the earth, between the, you can say the acceleration due to gravity with the distance, right? जैसे जैसे तुम center of the earth से earth की surface तक पहुँचोगे, center of the earth से चलते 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 center of the earth से पूरा surface तक आप पहुँचोगे, तब तक क्या होगा, यू विल बी गेटिंग अ लीनियर चेंज, ठीक है, तुम्हें बिल्कुल एक लीनियर चेंज मिलेगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एज यू कैन सी हियर। तो इस दौरान जब जो तुम्हारा डिस्टेंस है दैट इज लेस देन द सेंटर ऑफ द, लेस देन द रेडियस ऑफ द अर्थ, दैट मीन्स यू आर समवेयर बिटवीन द सर्फेस एंड द सेंटर ऑफ द अर्थ। तो तुम अगर इस बीच में, इस दौरान कहीं पर भी हो, यू विल बी गेटिंग अ वैल्यू विच इज लीनियरली प्रोपोर्शनल, राइट। तो यहाँ पर तुम्हें जो वैल्यू मिलेगा एक्चुअली में, वो कैसे मिलेगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं जी डी इज एक्चुअली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, एज यू कैन से आर, राइट, एज यू कैन से, तुम्हारा जितना जितना डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है ना, उतना उतना तुम्हारे ऊपर लगने वाला जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो भी चेंज हो रहा है लीनियरली, राइट, दैट मीन्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हियर, ठीक है। यहाँ पर आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का वैल्यू मिल रहा है, ऑल राइट, एंड डेफिनेटली आपको यहाँ पे दूसरा जो वैल्यू है वो भी मिल सकता है इफ यू गो आउटसाइड द वैल्यू, ऑल राइट। तो यहाँ पे आप लोग जो देख रहे हैं दैट इज द लीनियर वेरिफिकेशन, तो यू कैन सी हियर
जब तक आपका जो डिस्टेंस है वो रेडियस ऑफ द अर्थ के इक्वल नहीं हो जाता, तब तक फ्रॉम द सेंटर ऑफ द अर्थ टू दैट डिस्टेंस देयर इज अ वेरिएशन जो कि है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस। जितना जितना आप डिस्टेंस चलते जाएंगे फ्रॉम द सेंटर ऑफ द अर्थ उतना उतना जी का वेरिएशन आपको मिलता जाएगा, दैट इज लीनियरली प्रोपोर्शनल। ऑलराइट, उसके बाद ये जो पॉइंट आपको पता चल रहा है दिस इज द मैक्सिमम पॉइंट एज यू कैन सी, इसके ऊपर ग्राफ नहीं जा रहा है, राइट, दिस इज द मैक्सिमम पॉइंट। तो एज यू कैन सी हियर एट द डिस्टेंस दैट इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ द अर्थ यू आर गेटिंग अ मैक्सिमम वैल्यू, व्हाट इज दैट, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सो यू आर गेटिंग अ मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट द रेडियस ऑफ द अर्थ। ऑलराइट, तो इसका मतलब अर्थ की सरफेस के ऊपर आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलने वाला है किसका, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का। ऑलराइट, अब आप देख सकते हैं उसके बाद जब हमारा जो डिस्टेंस है वो अब हम सरफेस तक आ चुके हैं, राइट, दिस वैल्यू इज शोइंग यू द सरफेस। तो अब हम यहाँ पर सरफेस तक आ चुके हैं, इस सरफेस तक आने के बाद, ठीक है, इस सरफेस के जाने के बाद जैसे जैसे आप सरफेस से ऊपर की तरफ जा रहे हैं वैसे वैसे क्या हो रहा है, देयर इज अ डिक्रीज ऑल्सो, देयर इज अ डिक्रीज इन द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एंड देयर इज नॉट अ लीनियर डिक्रीज हियर। यहाँ पर आपको एक कर्व लाइन मिल रही है, इसका मतलब ये इनवर्सली लॉ है, ठीक है। कैसे, यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर दिस सिचुएशन यहाँ पे आप बोल सकते हैं जी एच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/r². जितना आपका डिस्टेंस है उसका स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होगा, जी एच होगा, राइट। तो मतलब यहाँ पर जैसे आप अर्थ की सरफेस से बाहर जा रहे हैं ऊपर की तरफ जा रहे हैं, यू आर राइजिंग अप इन टू द स्काई, ऑलराइट, उस टाइम पे क्या हो रहा है, यू आर गेटिंग दिस मच ऑफ कर्व, दैट मीन्स द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस। ऑलराइट, जितना आप ऊपर गए हैं उतना। ऑलराइट, तो एज यू कैन सी हियर यहाँ पे हम लोगों ने दो लॉज देखे, एक तो लीनियर वाला जो कि इनसाइड द अर्थ है, राइट, दिस इज इनसाइड द अर्थ, देन दिस इज द सरफेस ऑफ द अर्थ एंड दिस इज आउटसाइड द अर्थ, ऑलराइट, एंड दैट इज इनवर्स स्क्वायर लॉ। एज यू कैन सी हियर दिस इज द रूल विच वी आर गोइंग टू फाइंड आउट, जी एच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/r². ऑलराइट, नाउ सी, एज्यूमिंग यूनिफॉर्म डेंसिटी इन साइड द अर्थ, हमने ऐसा मेंशन किया, हम लोगों ने जो रो का वैल्यू लिया है वो कॉन्स्टेंट लिया है, दैट मीन्स हमने एक डेंसिटी को अज्यूम किया, वी हैव टॉक्ड अबाउट द मीन डेंसिटी जो कि हम पहले वाले लेक्चर में ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, राइट, एंड ऑल्सो वी हैव टेकन द इनवर्स स्क्वायर लॉ। अब आप इसे बहुत अच्छे से बना लीजिए बिकॉज दिस होल डायग्राम इज एक्चुअली गिविंग यू द एल्टीट्यूड एंड इज एक्चुअली गोइंग टू गिव यू द डेप्थ ऑल्सो, ठीक है। ये वेरिएशन आपको शो कर रहा है, पूरा का पूरा वेरिएशन आपको सिर्फ एक सिंपल ग्राफ से पता चल रहा है। ऑलराइट, नोट दिस डाउन, राइट, तो सिर्फ इस ग्राफ से ही आप पूरा का पूरा वेरिएशन समझ सकते हैं, मतलब आप एल्टीट्यूड एंड डेप्थ दोनों का ही वेरिएशन समझ सकते हैं सिर्फ आप इस ग्राफ को देखें तो ओनली, ठीक है, सिर्फ इस इकलौते ग्राफ से। यू कैन सी द डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यू कैन सी द इनवर्सली प्रोपोर्शनल, राइट, ऑल्सो यू कैन सी द वैल्यू, द मैक्सिमम वैल्यू इज एट द सर्फेस ऑफ द अर्थ। ऑलराइट, दिस इज द, आई कैन से द होल थिंग जो कि हमने फॉर्मूला डेरिवेशन किया है, ठीक है, हम लोगों ने जो वैल्यूज निकाले हैं यू कैलकुलेटेड द डिक्रीज परसेंटेज डिक्रीज, राइट। सो बेसिकली अगर आप धरती के सरफेस के ऊपर जाएंगे तो भी वैल्यू डिक्रीज होनी है, अगर आप धरती के अंदर जाएंगे तो भी वैल्यू डिक्रीज होनी है, ठीक है, दैट मीन्स द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज गोइंग टू इंक्रीज, आइदर यू गो अप आइदर यू गो डाउन फ्रॉम द सर्फेस ऑफ द अर्थ। ऑलराइट, दैट इज द मेन थिंग। ऑलराइट, ऑलराइट देन, सो दैट वॉज इट इन दिस लेक्चर, ठीक है, फिर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर वी आर गोइंग टू डिस्कस द वन मोर थिंग, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू द लैटिट्यूड ऑल्सो एंड ऑल्सो आई विल बी टेलिंग यू द डिफरेंसेज बिटवीन द स्मॉल जी एंड द कैपिटल जी, दैट इज द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एंड द ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट। ऑलराइट, सो यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कॉन्स्टेंट, दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू टेल यू। सो बेसिकली हम इन दोनों का डिफरेंस हम नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं एंड ऑफकोर्स लैटिट्यूड के ऊपर किस तरीके से डिपेंड करता है, उसका शेप पे किस तरीके से डिपेंड करता है, अर्थ की शेप पे, राइट, एंड ड्यू टू इट्स रोटेशन इज देयर एनी वेरिएशन ऑन द वैल्यू ऑफ जी, वी विल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट इन द नेक्स्ट लेक्चर ऑल्सो। रिमेंबर टू डू द होमवर्क, रिमेंबर टू डेफिनेटली क्लिक ऑन दिस बेल आइकन
so that you will remain notified for the upcoming videos. And also remember to definitely like, share and subscribe. And do not forget to do your homework. You need to do homework and submit it to us. That would be very much beneficial for you. So thank you so much for watching the video. Please like it, share it, subscribe it, so that everyone can be benefited from these videos. All right, so thank you so much.